हाथ साइड में रखो, लंबा सांस खींचो, रिलैक्स करो, फिर लंबा सांस, रिलैक्स करो। चलिए सीधे हो जाइए सरिता जी। चलो मेरी तरफ करवट ले लो, ऐसे थोड़ा सा इधर आएंगे, बस पैर सीधा, ऐसे हाथ रखने, ठीक है। वेरी गुड, उधर टर्न करेंगे। चलो सीधा लेटो, आगे ले आओ। चलो उठ जाओ सरिता जी। वेलकम माय फ्रेंड्स, तो मैं डॉक्टर एस दिवाकर। तो मेरे साथ आ जाइए सरिता। सरिता गुलरबोज की रहने वाली हैं और मेरे पास ये बैक पेन नेक पेन को लेकर आई थी। ऑलमोस्ट 10 सेशन आज हमने कंप्लीट किए हैं। तो सरिता जी बताइए कैसा है आपका, पेन कैसा है अब? हाँ, पेन में बहुत अंतर है पहले से। काफ़ी रिलैक्स है? हाँ, अभी 100 में से कितना परसेंट ठीक लगता है आपको? हो गया 90% तो लगा। 90% हो गया, ठीक है। जो 10% है वो एक तो एक्सरसाइज, हाँ, फिजिकली अपना जो है ना, झुकने वाले वजन वाले काम नहीं करने हैं, हुँ, नेक के नीचे पिलो नहीं लगाना है, ठीक है। और हाँ, हिटिंग वगैरह आप घर में करोगे, ठीक है। ये सब आपको करना पड़ेगा, तो ये बिल्कुल परमानेंट एकदम खत्म हो जाएगा।